गांव के आंगन के हृदय में रिंकू, चिंटू, मीना, टिंकू और सोनू की आनंदमयी हंसी हवा में गूंजती है। उनकी आंखें खुशी से चमक उठती हैं जब वे 5 प्यारे बिल्लियों को अपने पैरों के बीच घूमते हुए देखती हैं। रिंकू खुशी से चिल्लाती है, देखो ये बिल्लियां कितनी प्यारी हैं। चिंटू उत्साह से जवाब देता है, हाँ, हमें इन्हें गोद ले लेना चाहिए। बाल गृह के हृदय में 5 बिल्लियां मातृत्व में बस जाती हैं। उनकी कोमल गुर्राहट हवा में भर जाती है। मीना एक बिल्ली के बच्चे को गोद में लिए हुए है। उसकी आंखें खुशी से चमक रही हैं। ये बिल्ली के बच्चे कितने प्यारे हैं। टिंकू धीरे से एक बिल्ली के बच्चे को सहलाता है। उसकी आवाज़ देखभाल से भरी हुई है। हमें उनका अच्छे से ध्यान रखना चाहिए। सूर्य के प्रकाश में नहाया हुआ गांव बच्चों की बिल्लियों के साथ खेलने की खुशी भरी हंसी से गूंज रहा है। गांव वाला एक मुस्कुराते हुए दिखता है। यह दोस्ती का कितना अद्भुत उदाहरण है। गांव वाला 2 सहमति में सिर हिलाता है। हाँ, अगर प्यार सच्चा है तो मनुष्य और जानवर एक दूसरे के सच्चे साथी बन सकते हैं।